एक्स हस्बैंड ने बताया कैसे खर्राटे लेते लेते नींद में ही हो गई रीमा लागू की मौत। एक्ट्रेस रीमा लागू की मौत को लेकर उनके एक्स हस्बैंड विवेक लागू ने अहम खुलासा किया है। एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में विवेक ने बताया है कि कैसे अचानक उनकी तबीयत बिगड़ी और नींद में ही उन्होंने दम तोड़ दिया। बता दें कि आखिरी वक्त में टीवी शो नामकरण में मेन एंटागोनिस्ट दयावंती का रोल कर रही रीमा का 18 मई गुरुवार को सुबह 3:20 बजे निधन हो गया था। क्या बताया विवेक ने। रीमा को हार्ट से रिलेटेड कोई शिकायत नहीं थी। यह बहुत बड़ा झटका था। जब रीमा ने बेचैनी की शिकायत की तो बेटी मृण्मयी और दामाद विनय वैकुल उन्हें अंधेरी के कोकिलाबेन अस्पताल ले गए। तब 1 बज रहा था और उन्हें लगा कि कोई देरी से करने से अच्छा है कि अस्पताल में जांच करा लेनी चाहिए। ऐसा लग रहा था जैसे कि उन्हें एसिडिटी की वजह से दिक्कत हो रही थी। अस्पताल में जब रीमा को एडमिट कराया गया तो ईसीजी की गई। तब पता चला कि उन्हें माइल्ड हार्ट अटैक आया था। वे आईसीयू में एडमिट थीं, सोची और फिर उठ नहीं सकी रीमा। विवेक बताते हैं, मृण्मयी और विनय ने हमारे फैमिली डॉक्टर से संपर्क किया और सब कुछ समझाया। इस दौरान रीमा को नींद आ गई और उन्होंने खर्राटे लेने शुरू कर दिए। तभी अचानक उनका पल्स रेट और ब्लड प्रेशर बहुत बिगड़ गया। डॉक्टर्स भागे लेकिन उन्हें बचा नहीं सके। उस वक्त सुबह के 3:20 बज रहे थे। विवेक के मुताबिक वे अस्पताल में मौजूद नहीं थे, बल्कि रीमा की मौत की खबर मृण्मयी और विनय ने उन्हें घर आकर दी थी। बैंक में काम करते करते हो गया विवेक को रीमा से प्यार। विवेक के मुताबिक रीमा और वे एक ही बैंक में साथ काम करते थे, तभी उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया। इसकी बड़ी वजह यह भी थी कि दोनों ही थिएटर से जुड़ना चाहते थे। विवेक ने इंटरव्यू में बताया है कि जब नवंबर 1976 में वे रीमा से पहली बार मिले तब उनकी उम्र 23 साल थी। 1978 में उन्होंने शादी कर ली।